एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे आगामी दिन में अधिक मात्रा ठंडा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सबु जिले में घन कुहुड़ी सतर्क सूचना जारी करछि। तेबे 2 दिन सतर्क जारी करछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक मात्रा ठंडा वार्निंग जारी करछि जलवायु केन्द्र। ताने भिडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में शीतर प्रकोप जारी रही। एभली स्थिति में घन कुहुड़ी को नहीं 3 जिला को 2 दिनिया येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर 11 तारिख सकाळ सुंदरगढ़ कोरापुट कंधमाल जिलार घन कुहुड़ी देखा मिलिबो। एने सतर्क सूचना जारी कर पुलिस एवं परिवहन अधिकारी को आवश्यक पदक्षेप नेबा को पाणीपाग विभाग पक्षर एसआरसी परामर्श दि जाइछि। अन्य पक्षे जी उदयगिरी गुरुवार रे सर्वनिम्न तापमात्रा 5.2 डिग्री रही। गुरुवार राज्य में सबुठारु शीतर सहर भाव चिन्हट होइछि। जी उदयगिरी अधिकांश समय सर्वनिम्न तापमात्रा रही। फल सरकार जी उदयगिरी को शीतल सहर भाव घोषणा करी एठारे शीत महोत्सव करने व्यवसायी संघ सभापति समीर कुमार पाढ़ी, संपादक अरुण कुमार षडंगी, जोगगुरु बटकृष्ण दास, मोटर कर्मचारी संघर सभापति राजेन्द्र महापात्र प्रमुख दाबी करिसेंती। एपरिक जी उदयगिरी स्वतंत्र इको पर्यटन स्थली घोषणा करने को दाबी करिसेंती। किछि दिन होला एठारे प्रबल शीत और घन कुहुड़ी जोगु जीवन यात्रा प्रभावित होइछि। सेतिपय आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने केउ जिल्लारु हम वीडियो को देखुचंती, आपणक अंचल रे कुहुड़ी एवं ठंडार परिमाण केमिल रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जानंतु। या तिला आज मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागितै ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण अछंती प्रथम थर हम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।